हेलो फ्रेंड, देखिए ये स्वराज 855 है। इसका क्लास प्लेट खराब हो गया। अभी खुल रहा है, कैसे खुल रहा है।
देखिए ये फिटिंग हो रहा है। देखिए फ्रेंड, ये फिटिंग हो रहा है। कैसे फिटिंग कर रहा है देखिए। देखिए ये फिटिंग हो रहा है। देखिए फिटिंग हो गया। देखिए फ्रेंड, ये कंप्लीट हो गया। देखिए कंप्लीट हो गया। देखिए ये कंप्लीट हो गया। अभी शाम हो गया, इसी दिखाई नहीं दे रहा है।